हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल जी, सलाम, नमस्ते दोस्तों। आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताऊंगा जिसे आप यूज़ करके एक ही दिन में अपनी जो कफ की प्रॉब्लम है, खांसी की प्रॉब्लम है, बलगम की प्रॉब्लम है, उसको आप ठीक कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। एंड इस पे कोई ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता। तो दोस्तों, मैं हूं नव, आप देख रहे हैं मेरा चैनल नव हेल्थ ज्ञान। तो सभी दोस्तों का बहुत बहुत थैंक यू जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर देना, साथ में घंटी वाला बटन भी दबा देना, ताकि जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। वीडियो देख के उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर इस वीडियो की किसी को ज़रूरत है, आपके मित्र को, आपके रिश्तेदार को, उसको आप शेयर कर सकते हैं ताकि वो भी वीडियो देख के इसका फ़ायदा उठा सकता है। तो दोस्तों, जैसे कि सर्दियों में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन की प्रॉब्लम होती है, मतलब गले का इन्फेक्शन, क्योंकि जो वायरस होते हैं जो रेस्पिरेटरी ट्रैक पर अटैक करके गले में जो एक्स्ट्रा म्यूकस बनने लगता है, बलगम के रूप में, खांसी के रूप में वो बाहर आता है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए एक छोटी सी जो होम रेमेडी है उसमें हम यूज़ करेंगे मुलट्ठी। मुलट्ठी को एक स्वीट वुड भी कहते हैं या फिर मीठी लकड़ी कह सकते हैं, एंड इसको लिकोराइस भी कहते हैं। तो इसका आयुर्वेदा में भी बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। बहुत सारी आयुर्वेदिक मेडिसिन होती हैं, बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, उसमें भी लिकोराइस यानी कि मुलट्ठी का जूस होता है, जो स्पेशली कफ के लिए होती है एंड गले को ठीक करने के लिए होती है। तो आप मुलट्ठी का पाउडर बना के यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो 2-3 स्टिक्स जो होती हैं इसकी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसको आपने यूज़ कैसे करना है, तो आपने 1 कप पानी लेना है, उसमें जो मुलट्ठी की 3-4 चुटकियाँ पाउडर की आपने डालनी है, या फिर ऐसे ही स्टिक को आप कूट के 2-3 स्टिक जो छोटी छोटी होती हैं उसको कूट कर आप ऐसे ही जो पानी है उसमें डाल सकते हैं। तो 5-7 मिनट के लिए उसको आपने बॉयल करना है। तो 1 कप को आपने ऐसे ही सिप सिप करके, मतलब कि नॉर्मल जब हो जाएगा, उबलता उबलता नहीं पीना है, मतलब वार्म जैसे हम चाय पीते हैं ऐसे ही आपने इसको पी लेना है। तो इस होम रेमेडी को आप दिन में 3 बार यूज़ कर सकते हैं। तो जब तक आपकी कफ ठीक नहीं होती आप हर रोज़ इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको पहले ही दिन से इस होम रेमेडी का फ़ायदा होना शुरू हो जाएगा। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जैसे आप कोई जो एलोपैथिक मेडिसिन होती हैं, आप या सिरप पीते हैं, उसके साथ आपको नींद आने लगती है, आपकी जो इंटरलाइंग जो इन्फेक्शन होती है वो ठीक नहीं होती है, जस्ट आपको जो सिम्टम्स होते हैं वो कंट्रोल होने शुरू हो जाते हैं। लेकिन जो मुलट्ठी का आप कावा बनाकर, टी बनाकर पीते हैं, तो आपकी जो जड़ से ही जो प्रॉब्लम होती है उसको कंट्रोल करती है, वायरस को कंट्रोल करती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक को साफ करती है, आपके फेफड़ों को साफ करने में हेल्प करती है, एंड म्यूकस को भी कम बनने में हेल्प करती है। तो हो दोस्तों, इस होम रेमेडी को आप यूज़ करोगे एंड अपनी खांसी को आप ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करना। अगर किसी भी दोस्त को या रिश्तेदार को इस वीडियो की ज़रूरत है उसको आप शेयर कर देना, ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग।